आगरा में भारी बारिश के बीच एक दर्दनाक हादसा सामने आया है। पार्वती नदी के तेज बहाव में एक टैंकर बह गया जिसमें 4 युवक सवार थे। ये युवक ताजगंज इलाके के रहने वाले हैं और कबाड़ लेने मनिया जा रहे थे। हादसा उस वक्त हुआ जब वे नदी पर बने पुल को पार कर रहे थे। स्थानीय लोगों ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन तेज बहाव के कारण टैंकर संतुलन खो बैठा और पानी में समा गया। फिलहाल 2 लोगों को बचाया जा चुका है, लेकिन 2 लोग अभी भी लापता हैं। हादसे का वीडियो अब लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और मौके पर राहत और बचाव कार्य जारी है।